दीपू जी आपके लिए बहुत प्यारा शायरी है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा ना। हर पल मोहब्बत करने का वादा है आपसे, कि हर पल मोहब्बत करने का वादा है आपसे, हर पल साथ निभाने का वादा है आपसे, वादा है आपसे। कभी ये मत समझना हम आपको भूल जाएंगे, कि कभी ये मत समझना कि हम आपको भूल जाएंगे। ज़िंदगी भर साथ चलने का वादा है आपसे, वादा है आपसे।